हेलो दोस्तों, जीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आरसी ड्राइवर यानी पीएफ ड्रॉपर सर्किट जो बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं ये सीखेंगे। और सर्किट कंप्लीट करने के बाद जो सर्किट हमारा कंप्लीट होगा उस सर्किट का आउटपुट वोल्टेज और करंट कितना निकाल रहा है और उसमें कौन कौन से कंपोनेंट हमारे लगेंगे और करंट बढ़ाने या घटाने के लिए क्या करना होगा, ये सारा कुछ एक सिंपल से एक्सपेरिमेंट के द्वारा जानेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम कंपोनेंट्स की बात कर लेते हैं। मैं आपके सामने सिर्फ दो यहाँ पे पीएफ ले रहा हूं। एक है हमारा 105J 400 वोल्ट और दूसरा है 205J 400 वोल्ट। यानी ये जो कैपेसिटर है ये 1 माइक्रोफैरेड का है जबकि ये हमारा 2 माइक्रोफैरेड का है। मैंने ये दो कैपेसिटर इसलिए लिए हैं क्योंकि मैं आपको क्लियर कर पाऊंगा इन दो कैपेसिटर से कि हमारा क्या दोनों में डिफरेंस होता है। इसका बना हुआ सर्किट और इसका बना हुआ सर्किट, हमारा जो आउटपुट करंट निकालेगा वो क्या होगा, दोनों के अंदर डिफरेंस। तो यहाँ पे हम दो कैपेसिटर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये डायोड है 1N4007। तो ये हमने रेक्टिफायर जो बनाना है उसके लिए ये चार हमने ये डायोड लिए हैं। इसके अलावा ये हमारा प्रोटेक्शन सर्किट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो एमओवी है ये एमओवी है। यहाँ पे एक फ्यूज रेजिस्टेंस है, एक यहाँ पे एक छोटी सी रेजिस्टेंस है जो कि हमारी 15 किलो ओम्स की है, जो कि हमारे जो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर आउटपुट में लगाएंगे हम 100 माइक्रोफैरेड और 100 वोल्ट का, इसको डिस्चार्ज करने के लिए रेजिस्टेंस हमने ली है। इसके अलावा कुछ रेजिस्टेंस और हमको लेनी है, मैं आपको इनकी भी वैल्यू बता देता हूं। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो रेजिस्टेंस है ये हमारी रेजिस्टेंस 22 ओम्स की है। इसका जो कलर कोड है रेड रेड ब्लैक है, रेड रेड ब्लैक और लास्ट का गोल्ड है टोलरेंस जो। तो ये 22 ओम्स की एक रेजिस्टेंस हो गई और ये हमारी 1 मेगा ओम की रेजिस्टेंस है जिससे कि हम जो हमारा पीएफ कैपेसिटर है पीएफ कैपेसिटर को डिस्चार्ज करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये जो पीएफ कैपेसिटर्स हैं इनमें हम दोनों में ये पैरेलल में लगा देंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जो ब्रिज रेक्टिफायर है वो हमारे डायोड से ब्रिज रेक्टिफायर कंप्लीट करेंगे। तो ब्रिज रेक्टिफायर कंप्लीट करने के लिए बड़ा इजी सा मेथड है। जो आप डायोड यूज करेंगे उन डायोड्स में एक साइड पे आपको रेड और एक साइड पे व्हाइट ये स्ट्रिप लगी दिख रही है। तो रेड साइड वाली जो इनमें से दो डायोड हमें ले लेने हैं। एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाने के लिए दो डायोड हमने ले लिए। तो रेड वाली साइड के जो दो डायोड्स के पॉइंट्स हैं, लेग्स हैं, इनको हम इस तरीके से मोल्ड कर देंगे। सेम प्रोसेस हमको क्या करना है, इनको हमको निकाल लेना है। इनकी रेड साइड हमने मोल्ड की है, ये हमारा पॉजिटिव है, आउटपुट का पॉजिटिव जो हमने मोल्ड किया है रेड साइड वाले। अब इसके बाद जो दो डायोड और बचे हैं इनका हमें क्या करना है, व्हाइट साइड वाला जो है ये हमारा नेगेटिव है, इसको हमें मोल्ड कर लेना है। दो में रेड साइड और दो में व्हाइट साइड हमको मोल्ड करना है इस तरीके से। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मैंने इसका दोनों में ही अपोजिट डायरेक्शन में मैंने मोल्ड किया है। यहाँ पे आप देखेंगे कि एक जो सेट है दो डायोड्स का, इनमें हमने क्या किया है, जहां पे हमारा सिल्वर पेंट है इस साइड का हमने मोल्ड कर दिया। दूसरे जो डायोड थे उसमें जो ब्लैक साइड है जस्ट इसके अपोजिट की साइड, उनको हमने मोल्ड किया है। अब हम क्या करते हैं, इससे भी ये स्ट्रिप निकाल लेते हैं। अब ये जो हमारा सिल्वर पेंट साइड है ये हमारा पॉजिटिव आउटपुट का साइड है, जबकि हमारा ब्लैक साइड जो है कॉमन ब्लैक साइड ये हमारा नेगेटिव है आउटपुट का। अब हम ये जो कॉम्बिनेशन है इस कॉम्बिनेशन को इस तरीके से रख लेते हैं। तो ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर बन जाएगा। और इसके जो एसी पॉइंट्स होंगे ये ब्लैक और जो सिल्वर है दोनों चीजें जिसमें है, जिस तरफ हमने मोल्ड किया है ये हमारा एसी का इनपुट पॉइंट बनेगा। सेम ऐसा ही इस तरफ भी है, दोनों सिल्वर और ब्लैक जो है ये हमारा एसी इनपुट का पॉइंट हो जाएगा। तो एसी इनपुट के पॉइंट्स ये दो हो गए और ये हमारे डीसी आउटपुट के, जहां पे सिल्वर सिल्वर है ये हमारा प्लस है और ब्लैक ब्लैक है ये हमारा माइनस है। तो इस तरीके से हमने ब्रिज रेक्टिफायर जो है उसको कंप्लीट कर लिया है। चलिए इसको फुल मोल्ड कर देते हैं। यहां पे हमने इस तरीके से अपना जो ब्रिज रेक्टिफायर है उसको कंप्लीट कर लिया है। अब ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर कंप्लीट हो गया है। इसकी पॉजिटिव आउटपुट की पॉजिटिव ये है ये साइड और नेगेटिव साइड ये है। तो इसको हमें सिंपली क्या करना है, अपने कैपेसिटर जो है हमारा 100 वोल्ट 100 माइक्रोफैरेड का इसके साथ जोड़ देना है। तो चूंकि ये जो सिल्वर साइड है ये हमारी पॉजिटिव है तो कैपेसिटर का ये साइड पॉजिटिव है और इस साइड ये नेगेटिव बना हुआ है। तो इसको हम पॉजिटिव को पॉजिटिव साइड और नेगेटिव को नेगेटिव साइड जो है कैपेसिटर के साथ में इस तरीके से जोड़ देंगे। तो चलिए इसको भी जोड़ लेते हैं हम। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है वो मैं बताता हूं। ये हमने इस तरीके से कैपेसिटर जो है कैपेसिटर को हमने सोल्ड कर दिया है।
आप देख पा रहे होंगे ये सिल्वर साइड जो है कैपेसिटर का पॉजिटिव है और ब्लैक साइड जो है ये कैपेसिटर का निगेटिव में जुड़ा है। अब इसके बाद क्या करना है, एक हमारे जो ये 15 किलो ओम्स की रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को हमें क्या करना है, कैपेसिटर की दोनों लेग्स यानी जो ब्रिज रेक्टिफायर की पॉजिटिव निगेटिव है इसके साथ में ऐसे जोड़ देना है। दोनों लेग्स के साथ में जोड़ना है, कैपेसिटर के साथ में, या इस जगह पे आप जोड़ सकते हैं जैसा कि मैं दिखा रहा हूं, और आप चाहो तो यहां पे भी जोड़ सकते हो। तो चलिए इसको भी जोड़ देते हैं। तो ये जो रेजिस्टेंस है ये हमारे जो आउटपुट का कैपेसिटर है, जो हमारा इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर, इसको डिस्चार्ज करने के लिए काम आएगा। डिस्चार्ज करना जरूरी है और ये लगाना जरूरी है। तो इस तरीके से हमारा जो सर्किट है यहां तक कंप्लीट हो जाता है। अब इसके बाद क्या करना है हमको कि हमारे पास एक 22 ओम्स की रेजिस्टेंस है, इसका हमें यूज करना है। इसका कलर कोड है रेड रेड, ब्लैक और गोल्ड। इस रेजिस्टेंस को हम किसी भी एक टर्मिनल में कैपेसिटर के साथ जोड़ देते हैं। तो इस रेजिस्टेंस को हम कट कर लेते हैं क्योंकि इसकी लेग जो है काफी बड़ी है। तो यहां से मैंने इसको कट कर लिया है और इसको हम पॉजिटिव जो पिन है हमारी आउटपुट की कैपेसिटर वाली, इसके साथ में जोड़ देंगे। तो यहां पे ये इस तरीके से हमने इसको पॉजिटिव साइड में जोड़ दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, जो हमारी रेजिस्टेंस है 1 मेगा ओम्स की, ये रेजिस्टेंस 1 मेगा ओम यानी 1000 किलो ओम्स की जो हमारी रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को हमको इसकी दोनों लेग्स के साथ कनेक्ट कर देना है इस तरीके से। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने क्या किया है, इसकी दोनों लेग्स जो हैं इसको इस तरीके से कनेक्ट कर दिया है। ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है कि हमको जो हमारा दूसरा कैपेसिटर है इसमें भी जो 1000 किलो ओम्स की जो रेजिस्टेंस है यानी 1 मेगा ओम की रेजिस्टेंस है, इसको हमको इसकी भी दोनों लेग्स के साथ इसी तरीके से जोड़ देना है। ये क्यों लगाई जा रही है, ये इसलिए लगाई जा रही है क्योंकि तो ये रेजिस्टेंस जो है ये कैपेसिटर को डिस्चार्ज करने के लिए इस्तेमाल की गई है। तो ये रेजिस्टेंस बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं हम लोग। तो इसको भी हम सोल्डरिंग इस तरीके से कर लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने इसकी जो सोल्डरिंग है वो कर दी है। अब हम इसकी लेग्स जो एक्स्ट्रा लेग्स हैं इनको कट कर देते हैं। तो इस तरीके से ये कैपेसिटर हो गया। ऐसे ही सेम हमको इस साइड पे भी इस कैपेसिटर में कर लेना है। 2 कैपेसिटर हमने इसलिए लिए हैं क्योंकि हम एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। दोनों कैपेसिटर से आपको काफी कुछ आकलन लग जाएगा। आप कैपेसिटर ड्रॉपर के बारे में काफी कुछ समझ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से इस कैपेसिटर जो पीएफ कैपेसिटर है इसकी भी जो दोनों लेग्स है उस पे एक डिस्चार्ज रेजिस्टेंस लगा दी है। अब हमें क्या करना है, दोनों ही जो हमारे ड्रॉपर सर्किट हैं, इन ड्रॉपर सर्किट्स एक तो इस कैपेसिटर से बनेगा और दूसरा इस कैपेसिटर से बनेगा। तो इस ड्रॉपर सर्किट को बनाने के लिए क्या करते हैं, जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है, ब्रिज रेक्टिफायर के एसी इनपुट के पॉइंट्स हो गए, ये तो हमारा आउटपुट का पॉइंट हो गया, डीसी आउटपुट। ये जो दो वायर्स हैं कॉमन इस साइड के और इस साइड के, यानी इसमें एक सिल्वर और एक ब्लैक साइड और इसमें एक सिल्वर और एक ब्लैक साइड है, ये हमारे एसी इनपुट के पॉइंट्स है। इसके साथ हमें क्या करना है, किसी एक वायर जो इनपुट के पॉइंट्स हैं इनमें किसी एक में हमें अपना कैपेसिटर ड्रॉपर का जो एक लेग है उसको लगा देना है इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे ये जो कैपेसिटर ड्रॉपर है ये मैं इस वाले कैपेसिटर से बना के पहले दिखाऊंगा, जिसमें वैल्यू लिखी है 105 यानी ये 1 माइक्रोफैरड का है। तो इसको हम इस सर्किट के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो इसको कनेक्ट करने के लिए सिंपली हमको उसको सोल्ड कर देना है। तो यहाँ पे हमने इसको जो है सोल्ड कर दिया है और ये हमारा 1 माइक्रोफैरड का पीएफ कैपेसिटर है, उसका ड्रॉपर सर्किट बन गया है। तो चलिए अब हम इसको टेस्ट करेंगे अपने एमपीसीबी जो है हमारे पास, इस एमपीसीबी के साथ। इस एमपीसीबी में आप देख पा रहे होंगे इसमें एसएमडी एलईडी जो है 9 वोल्ट की 8 एलईडीज लगी हैं, यानी 9 × 8 = 72, 9 8 जा 72। तो 72 वोल्ट इसका जो वोल्टेज है, सारी एलईडीज का टोटल वोल्टेज 72 वोल्ट है और ये 100 मिली एम्प पे वर्क करती हैं। तो हमें इसे 100 मिली एम्प नहीं देना है, 100 से कुछ कम होना चाहिए, क्योंकि ठीक अगर 100 देंगे तो हमारा ये जो एलईडीज हैं, एसएमडी एलईडीज, ये जल्दी खराब होने के चांसेस रहते हैं। तो अब हम इसको चेक करेंगे कि हमारा ड्रॉपर सर्किट प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है और कितने मिली एम्प ये हमारा करंट निकाल रहा है 1 माइक्रोफैरड के पीएफ को लगाने पे। तो चलिए इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि जो ये वाला वायर है ये पॉजिटिव है एमपीसीबी का और व्हाइट वाला निगेटिव है। तो पॉजिटिव वाला जो है वायर, हम जो हमारा आउटपुट के कैपेसिटर के साथ एक 22 ओम्स की रेजिस्टेंस लगाई है, ये हमारी पॉजिटिव है। तो इसके साथ हम इस एमपीसीबी के पॉजिटिव वायर को जोड़ देंगे। तो चलिए इसको जोड़ लेते हैं इस तरीके से।
अब क्या करना है हमको, जो निगेटिव वायर है हमारे कैपेसिटर ड्रॉपर का, ये वाला पॉइंट, इस पॉइंट के साथ हम अपने मल्टीमीटर को अटैच करते हैं। तो मल्टीमीटर के मैंने जो प्रोब्स हैं आगे की वो निकाल दी हैं और हम इसको अपने निगेटिव जो कैपेसिटर का है इसके साथ जोड़ देंगे और इसका एम्पियर टेस्ट करेंगे कि ये आउटपुट में कितने एम्पियर निकाल रहा है। तो यहाँ पे मैंने एक लीड इसकी कनेक्ट कर दी है, दूसरी लीड जो है वो हमें एमपीसीबी के साथ कनेक्ट करनी पड़ेगी, एमपीसीबी के निगेटिव पॉइंट, क्योंकि अभी फ्री है। तो हमारा जो ये हमारा मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर की दोनों प्रोब्स, एक निगेटिव में और एक एमपीसीबी की निगेटिव में हमें जोड़नी होगी, तो हम आउटपुट करंट मेजर कर पाएंगे। तो इस तरीके से मैंने जो दोनों प्रोब्स हैं, दोनों लीड्स हैं, उनको जोड़ दिया है और अब हम इसको टेस्ट करेंगे। इस पे वोल्टेज देंगे और देखेंगे कि कितने मिली एम्प करंट हमारा ये कैपेसिटर ड्रॉपर सर्किट निकाल रहा है। तो चलिए इसको भी चेक कर लेते हैं। ये हमारी सप्लाई है और हम इसको टेस्ट करने जा रहे हैं। तो पहले हम इसको सिंपली टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसको हमें मल्टीमीटर को 200 मिली एम्प वाले सेक्शन में लगाना है और इसके बाद हम इसको टेस्ट करेंगे। तो आप देखेंगे कि हमारी जो एमपीसीबी की एलईडीज हैं वो ग्लो कर रही हैं। तो इसको हम हेडिंग कर देते हैं कि हमको कैमरे में दिखाई देता रहे और यहाँ पे कि कितने मिली एम्प करंट हमारा आउटपुट हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 45 मिली एम्प करंट हमारा ये कैपेसिटर ड्रॉपर सर्किट जो है एमपीसीबी को प्रोवाइड कर रहा है। तो ये तो सिंगल हमारा एक 1 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर लगाने पे आ रहा है। अब हम इसमें यहाँ पे 2 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर लगा के देखते हैं कि क्या कंडीशन है। तो मैं आपको एक बार फिर से चेक करा देता हूँ कि जब हम 1 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर यूज करते हैं तो हमारा आउटपुट करंट जो है आप देख पा रहे होंगे 45 मिली एम्प यानी 45 मिली एम्प है। अब हम इसकी जगह पे ये 2 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर लगाएंगे। तो चलिए इसको लगा के चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे इस कैपेसिटर को हम निकाल देंगे और ये जो कैपेसिटर है 2 माइक्रोफैरेड का, इसको हम जोड़ते हैं और इसके बाद हम टेस्ट करेंगे कि आउटपुट का जो मिली एम्प है वो कितना है। तो यहाँ पे मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है, आप देख पा रहे होंगे। अब हम इसको टेस्ट करते हैं कि ये आउटपुट के कितने मिली एम्प्स बढ़ते हैं हमारे, क्योंकि जो कैपेसिटर है पीएफ कैपेसिटर, ये अब हमने जस्ट दुगनी वैल्यू का लगा दिया है। पहले 1 माइक्रोफैरेड का था, अब 2 माइक्रोफैरेड का है। तो यहाँ पे मैंने इसको टेस्ट किया है, आप देखेंगे ये 89.3 यानी लगभग अगर मान के चलें तो 90 जो है 90 मिली एम्प करंट आउटपुट कर रहा है एमपीसीबी को। यानी हमारा जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर दुगनी वैल्यू का यूज किया है तो आउटपुट करंट भी लगभग दुगना हो गया है। तो इस तरीके से आप जो कैपेसिटर ड्रॉपर सर्किट बनाएंगे आप देख पाएंगे उसमें कि जो भी वैल्यू का आप यूज करेंगे तो कैपेसिटर जो पीएफ कैपेसिटर है उसको जस्ट दुगना करने पे आउटपुट का मिली एम्प दुगना हो जाता है, उसको आधा करने पे आउटपुट का करंट जो है वो आधा हो जाएगा। तो आप इस तरीके से कैलकुलेशन निकाल सकते हैं। पहले 1 माइक्रोफैरेड का आप इस्तेमाल करिए और जितने मिली एम्प करंट आपको चाहिए उस हिसाब से आप वहां पे कैपेसिटर लगाइए। और जब भी एलईडी बल्ब के कैपेसिटर ड्रॉपर को आप बनाइए तो उसमें क्या करिए कि आप ठीक जो एमपीसीबी की एलईडी हमारा मिली एम्प चाहती हैं वो मिली एम्प ना दीजिए, उससे थोड़ा कम रहने दीजिए। और एक जो ये रेजिस्टेंस है आउटपुट में मैंने लगाई है 22 ओम्स की रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस बहुत जरूरी है करंट लिमिट करने के लिए। और साथ ही साथ हमारे जो आउटपुट में कैपेसिटर लगा है, कैपेसिटर के पैरेलल में जो रेजिस्टेंस लगाई है, ये रेजिस्टेंस लगानी भी बहुत जरूरी है। तो आज के वीडियो में इतना ही। मैं अगले वीडियो में आपको कैपेसिटर ड्रॉपर के संबंध में और भी अच्छी जानकारी दूंगा।